अदनान मारने लगे हैं छलांग ट्यूबवेल के अंदर। 3, 2, 1। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो ये देखें अदनान हमारे साथ है, हम घूमने फिरने निकले हुए हैं। और कांटे खोली चला है, जान किधर जा है, क्यों बात है यार, हम कहीं किधर जा है। अस्सलाम वालेकुम। तो यहाँ पर जी हम जा रहे हैं, इज़रान मुझे पता नहीं कहाँ पर लेके जा रहा है, तो देखते हैं कहाँ पर लेके जाता है। तो चलिए चलते हैं, आपको भी दिखाते हैं रिव्यू कैसा आ रहा है हमारे शहर का, बुरवाला का। तो हम जा रहे हैं कहीं। जी अब हम जा रहे हैं आगे को, फिर हमने वापस आना है जी अपने चौक नंबर 461 की तरफ। जी तो व्लॉग जो हैं पहले कितने दिनों से आ नहीं रहे थे, तो व्लॉग इसलिए नहीं आ रहे थे क्योंकि मैं बिज़ी था, मैं कॉलेज जा रहा था, तो कॉलेज का काम भी होता था और कॉलेज का घर आकर काम भी करना था। तो ये देखें हमने मोड़ वापस काट कर अब हम आ रहे हैं अपने घर की तरफ। तो अब हम जा रहे हैं अपने घर, दोबारा से 461 में जा रहे हैं हम। अदनान ने बहुत तेज़ मोटरसाइकिल चलाई थी, इतनी तेज़, आगे से इतने ट्रक गुजर रहे थे, इसने इतनी तेज़ मोटरसाइकिल चलाई थी। मैं इसको कह भी रहा था ना मोटरसाइकिल तेज़ चलाओ, रोड पे है, लेकिन ये कह रहा था मैं पक्का ड्राइवर हूँ। ये आगे ट्रक पे लिखा हुआ है यार, पता नहीं क्या लिखा है। और यहाँ पर हमने अपने तरफ कैमरा किया तो कुछ नज़र नहीं आ रहा, लेकिन अदनान सही नज़र आया और मैं भी नज़र आ गया हूँ। Oh my gosh! ये देखे बहुत अच्छी ड्राइविंग कर रहा है, रोड भी सारा खाली है। अभी हम जा रहे हैं अपने घर। अब हमने मोड़ काट लिए हैं और मोड़ काट लिए, अब हम जा रहे हैं 461 में हम इंटर हो गए हैं और अब हम जा रहे हैं सीधा घर को। अब ये आके इसने मोटरसाइकिल यहाँ पर स्लो कर दी है। तो ये हमारी मस्जिद है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मस्जिद है हमारी, ये बन रही है, अभी तक मील तक नहीं पहुँची। अब ये हमारा मोहल्ला आ गया है, तो यहाँ पर हम अपना कैमरा बंद कर देंगे क्योंकि यहाँ पर जो है औरतें बैठी हुई थी, तो उनका हम लोग नहीं आ सकते कैमरा। लो जी यहाँ पर अगली जी सुबह हो गई है और अब हम जा रहे हैं अदनान का मोबाइल ठीक करवाने। अदनान अपने अब्बे से छुपा के मोटरसाइकिल निकाल कर फोन दे रखा है, फोन के तरह से दुकान। तो जी यहाँ पर हम पहुँच गए हैं अपने दुकान पर मोबाइल ठीक करवाने वाले।
ये नाल वाली दुकान वाले चोला मारते हैं। वो कितने बेच लेंगे? नहीं बेचते। अदनान कह रहा है जी ये साथ वाली दुकान वाले चोले मारते हैं कि ये दुकान है कि ये दुकान है। इधर से मोबाइल ठीक करवाया करें आकर हमारे अड्डे पर है। वे लैन के तो की कर लेंगे हैं अदनान, वेख लैन के तो उन्होंने किसी ने कह रहा ओ पैसे लैन भाई जान चलो आया टू डालो ना चक ले। हाँ चक के जा वहाँ पे टिकी थे और घुमाना पे आए। और अब हम अपना माउस सही करवा लिया, कंप्यूटर के साथ लगा कर हम खेल रहे हैं गेम में GTA 5 और बहुत सारी चीज़ें खेलते हैं। कभी उनका भी व्लॉग बनाएंगे जब दिल के रहा तो। और अब हम जा रहे हैं घर। हाँ उनको उठाने जा रहे हैं, बिलाल और मुबीन को, जो कि हमारे व्लॉग के टॉप 2 मेन कैरेक्टर हैं। और बुढ़िया का क्या और ये बन रही है कोठी कितने हो जाए हो जाते जी। तो यहाँ पर जी हम जा रहे हैं जी ट्यूबवेल पर नहा रहे हैं। तो मुबीन और बिलाल और पिद्दी ये 3 लोग हमारे साथ जा रहे हैं। जो बिलाल है वो कहता है मैंने नहीं जाना, वो वहाँ पे बैठा है। और ये यहाँ पे बच्चे भागने लग पड़े हैं, मुबीन और दूसरा बिलाल और तीनों भागने लग पड़े हैं। और अब अदनान भी मोटरसाइकिल भगा देगा और इसने अदनान ने भी मोटरसाइकिल भगा दी है। और अब हम मोटरसाइकिल भगा दी है और अब हम आगे निकल गए उनसे। तो हमने पीछे मुड़ के देखा तो वो जो हैं वो आ ही नहीं रहे, वो तो वहाँ पर ही खड़े हो गए हैं। तीन लोगों को पीछे छोड़े हैं और हम दोनों जा रहे हैं ट्यूबवेल पर नहाने। और इसके बाद अदनान उन तीनों को लेके आएगा, फिर बिलाल भी लाएगा और नहीं लाएगा। अच्छा ऐसी बात है, बिलाल के नखरे नहीं सह लेते। बिलाल जो है कहता है मैंने चल कर नहीं आना, मैंने जो है मोटरसाइकिल पर आना है, इसलिए हम उसको नहीं लेके जा रहे। अब देखते हैं ट्यूबवेल चल भी रहा है कि नहीं। मिलते हैं आपसे ट्यूबवेल पर पहुंचकर। कुछ बोल रहे थे ये हमारे 4 से काट की फसलें हो रही हैं। इधर बकरी करीब चेक अन्नी पा देती है। ये अगली ईद पर 2025 की कुर्बान हो जाएंगे। और ट्यूबवेल चल रहा है, किस्मत भी अच्छी है। आज बनेगा भी लोग अच्छी वाला। मेरे कोई भी नहीं नहा रहा, सिर्फ हमारा ट्यूबवेल है, हम मौजे मारेंगे। बांधो होने लगा किन्नी कर देर। ओहो हो बच्चे छाले मार, पहली छाल मारी यार। ओहो हो आराम से छाल मार दिया। ट्यूबवेल जो है मेरे ख्याल से बंधन वाला है, अदनान गया है उनको लेने, पता नहीं अब क्या होता है। ट्यूबवेल जो है बंद होने वाला है। ओ बच्चे लगे हैं छलांगे मारने। ट्यूबवेल नहीं बंद हुआ, अभी नहीं बंद हुआ और नहीं बंद होना। अदनान गया है जी उनको लेने, मुबीन और 2 बिलाल और पिद्दी को लेने। और अभी वो बकरियों के रिवर में फंसा हुआ है। अदनान जा और पिद्दी और छलांग मार। अदनान छलांग मार।
और यहाँ पर जी अदनान लगाने वाले हैं छलांग ट्यूबवेल के अंदर। और अदनान अब भागने वाले हैं 3, 2, 1 और ये भागना स्टार्ट कर दिया है। पकड़ लिया उसने नाक और ये छलांग मारी और ये गया ट्यूबवेल के अंदर। वाह मज़ा आ गया, सरप्राइज़, क्या मज़ा आया है। और अब अदनान गए हैं जी अंदर ट्यूबवेल के और अब नहा रहे हैं। मुबीन भी नहा रहा है और रिजवान भी नहा रहे हैं। और यहाँ पर जी अब जो है नहाना स्टार्ट कर दिया है सब ने, तो अब मुझे भी जाना पड़ेगा ट्यूबवेल के अंदर। तो यहाँ पर एक बच्चा कह रहा है मेरी भी वीडियो बनानी है अभी। और ये अदनान चला गया है पानी के अंदर, नाक पकड़ लिया है और उसके अंदर जाने लगा है नाक पकड़ के। और ये पानी के अंदर जाना स्टार्ट कर दिया। पानी के अंदर चले गए अदनान और मिल नहीं रहे, पता नहीं कहाँ पर हैं। ये पानी के अंदर खो गए हैं और इसके साथ अदनान बाहर आने वाले हैं और अदनान बाहर आ गए हैं। और अब एक लड़का भाग के आने वाला है और उसने भी छलांग, बहुत अच्छी छलांग लगानी है उसने भी। उसकी छलांग आप देखेगा, ये जिसने कमीज़ उतारी हुई है और वो ऊपर से कुछ नहीं पहना, नीचे के बस शलवार पहनी हुई है। और ये भाग के आने वाला बस पीछे चला गया है। और ये 3, 2, 1 एंड स्टार्ट, भागना स्टार्ट कर दिया है। और ये क्या उसने छलांग लगाई देखेगा गाइस, ओ क्या छलांग थी इसकी। और ये गया अंदर पानी के। सरप्राइज़, इसके लिए क्लैपिंग होनी चाहिए, बहुत तेज़ तालियां होनी चाहिए इसके लिए। बहुत अच्छी छलांग मारी थी इसने, बहुत अच्छी छलांग मारी थी। और यहाँ पर जी अदनान ने छलांग मारना स्टार्ट कर दी। और यहाँ पर देखिए उल्टे खड़े हैं, अब इसने बैक छलांग लगानी है। यहाँ पर जी बैक छलांग शुरू होने वाली है। और यहाँ पर मुबीन अब बोलना स्टार्ट करेंगे। मुबीन बोलिएगा 1, 2, 3। और ये अदनान छलांग मारने वाले हैं। स्टार्ट। और अदनान अपने कान पकड़ लिए हैं, नाक पकड़ लिए और कानों पर भी उंगलियां लगा ली हैं। और यहाँ पर अदनान छलांग मारने के लिए तैयार हैं। 3, 2, 1 और ये गिरने के लिए स्टार्ट। और ये गिर गए हैं अदनान पीछे को। ओ क्या छलांग लगाई थी, इस छलांग पर होने चाहिए 10 मिलियन व्यू आपने देने हैं। इंशाल्लाह आप लोग लाइक भी करेंगे, सब्सक्राइब भी करेंगे और शेयर भी करेंगे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। उन्हें बताएं कि मनीब कैसे कैसे व्लॉग बनाता है। ये देखें बहुत अच्छे व्लॉग आ रहे हैं आजकल, तो आप लोग बहुत सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी कर दें। मस्त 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 मज़ा आ जाएगा फिर तो मज़ा आ। ये देखें जी अब हम नहा के घर जाने को तैयार हैं, तो चलते हैं अब हम घर। अब जा रहे हैं हम घर। और ये देखें जी हमारे यहाँ पर ब्यूटीफुल विलेज ऑफ बुरेवाला। वो कुत्ता बैठा जे बोली। हाँ जी एक वड्या था किन्ने टीके लगन। ये देखें जी ये हमारा चूफा डॉन कुत्ता है, अदनान का दोस्त है ये। अदनान इसे रोज रात को मिलके जाता है ना अदनान? ये छोटे बच्चे जो है इस रास्ते से जा रहे हैं किसी और टूर पर। चला अदनान चलिए यार बैठ चल रहे हैं सारे भाई। तो कुछ लोग जो है मुझे डक्की भाई से कंपेयर कर रहे हैं, तो डक्की भाई एक लेजेंड है, मैं उनको देख के व्लॉगिंग स्टार्ट किया है। ऐसे नहीं कि मैं डक्की भाई की तरह व्लॉग बनाना स्टार्ट कर दूंगा। अभी तो मेरा व्लॉग नंबर 9 है। उनको कितने व्लॉगों का एक्सपीरियंस है, वो पहले रोस्टर थे और सबसे पहले मैं देखता होता था मास ऑफ द वर्ल्ड को। मास ऑफ द वर्ल्ड की देख के फिर उनको देख के फिर मैं डक्की भाई को देखना स्टार्ट कर दिया था। तो मुझे डक्की भाई से कंपेयर ना करें और ये भी ना करें की तरह वीडियोज़ बनाया करें। तो चलिए अब हम चलते हैं। डक्की भाई को कंपेयर करना जहाँ यार डक्की भाई लोग कहते डक्की भाई तेरा वीडियो बनाया कर। हाँ कई लोग कहते डक्की भाई तेरा अपना यार उन्होंने नहीं कमेंट दे नहीं हमें खेलते
तो मैं और लकी भाई जो हैं वो लैपटॉप पर बनाते हैं, एडिट करते हैं, और मैं मोबाइल पर। उनके पास आईफोन है, मेरे पास एंड्रॉयड है। मुझे मैनू दे अपना ब्लॉग, मैं तो एडिट करवा के देना लैपटॉप। अच्छा पल्ले जेड़ा एडिट करेगा उन्होंने को पता होना चाहिए की लेना चाहिए, ला देगा ना, क्योंकि व्लॉग तो मैं बनाया ना, ओए सारा कुछ ला देगा जो मैं नहीं करना पड़ेगा। आप उत्ते खलो के फिर बनवाना है। ओनली बाहर ले आके मैं लैपटॉप का पे एक्सपीरियंस हम। हां बढ़िया। तो चलिए अब घर पहुंच के फिर आपका क्या हाँ, जी। अब हम आ गए हैं ट्यूबवेल से नहा के, और सुबह की जो है मेरी तबीयत भी ख़राब थी और रात को भी तबीयत ख़राब थी, मैं कॉलेज भी नहीं गया। सुबह उठ के मैं कॉलेज भी नहीं गया, मेरी जो है तबीयत ख़राब थी। तो अब वो थोड़ी दवाई खाई है, ठीक हुई है। पता क्यों तबीयत ख़राब थी, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते और मैं टेंशन ले लेके बीमार हो गया हूँ। और सब्सक्राइब कर दिया करो यार। अब भी कई कुछ लोग वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइब किए बगैर वीडियो देख रहे हैं, वो सबसे पागल लोग हैं जो वीडियो देख सब्सक्राइब नहीं करते। सब्सक्राइब कर दिया करो जब वीडियो देख रहे होते हो तो। और कुछ लोग कहते हैं जी डक्की भाई की तरह व्लॉग बना करते, डक्की भाई को देख मैंने खुद ही व्लॉगिंग स्टार्ट किया। डक्की भाई जो है वो लेजेंड है, उनके इतने ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं, तो मैं उनकी तरह कैसे कर सकता हूँ, क्योंकि डक्की भाई जो हैं वो तो प्रोफेशनल एडिटर भी हैं, और वो पहले रोस्टर भी थे। और अब उन्होंने माँ सफदर को पहले मैं देखता था, माँ सफदर के बाद फिर मैं डक्की भाई पर आया, और डक्की भाई के बाद मैं माँ सफदर और डक्की भाई इन दोनों को मैं देखता था व्लॉगिंग के लिए। और 2-3 साल से मैं उनको देख रहा हूँ, और अब मैंने खुद व्लॉगिंग स्टार्ट किया इस साल। तो डक्की भाई की तरह मैं कैसे व्लॉग बनाऊँ, डक्की भाई तो मुझसे कहीं आगे हैं, मैं तो अभी नया यूट्यूबर हूँ। आप मुझे सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा, फिर मैं डक्की भाई की तरह भी व्लॉग बनाने लग पड़ूँगा। डक्की भाई की तरह नहीं, मतलब कि उनके लेवल तक। अब कुछ लोग मुझे कमेंट में गालियाँ निकालो, ठीक है। और फिर मिलते हैं कल। सब्सक्राइब और लाइक भी कर देना, मस्त कर देना। सब्सक्राइब और लाइक इस लोग को मस्त कर देना सब्सक्राइब और लाइक जो है। और मेहरमनी वर्ल्ड को आगे बढ़ाना है। मेहरमनी वर्ल्ड की आर्मी आगे जाएगी, मिलियंस में केस में जाएगी इंशाल्लाह। जब हम आगे बढ़ेंगे इंशाल्लाह।